आज हम बनाने जा रहे हैं मसाला चाय। आजकल बदलता मौसम है तो सभी के गले और ज़ुकाम, सर्दी, खांसी सबको लगा हुआ है, तो इसके लिए हमने आज मसाला चाय तैयार की है। तो मसाला चाय बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी तुलसी, अजवाइन की पत्तियाँ, ये तेज पत्ता है, ये काली मिर्च, ये लौंग, इलायची, अदरक और दालचीनी। तो हम मसाला चाय बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैं सबसे पहले इंडक्शन को चालू करती हूँ। अब ये सारे मसाले हम इसमें कूट लेंगे। ये चाय हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और इसे पीने के बाद हमारा गला बहुत ही अच्छा हो जाता है। सर्दी जुकाम में ये चाय बहुत काम आती है और हमारे स्वास्थ्य को भी अच्छा रखती है। इस तरीके से हमने सारे मसालों को अच्छे से कूट लिया है। अब मैं ये सारे मसाले चाय में डाल दूँगी। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीनी, हम डालेंगे थोड़ी चाय की पत्ती, अब हम इसके खौलने का इंतज़ार करेंगे। चाय हमारी पूरी तरह से खौल चुकी है, तो अब हम उसमें डालेंगे दूध। अब हम दोबारा से चाय खोलने का इंतज़ार करेंगे। अब हमारी चाय तैयार है। अब हम इंडक्शन को करेंगे बंद और केतली में करेंगे चाय और चाय का मज़ा लेंगे। अब हमारी चाय बनकर तैयार है। ये है हमारी मसाला चाय।